अबे क्या हो गया? कैसा कुत्ता की तरह खांसता हुआ आ रहा तू? यार मुझे कुत्ता वाली खांसी हो गई, कोई इलाज बता। अच्छा तो ये खांसी हो गई है, मैं तुझे इलाज बताता हूँ। भाई यार जल्दी बता, मुझे रुका नहीं जाएगा। तू शाम को एक बोतल लेना और उसमें 2 पैग मारना, तेरी खांसी यूं चली जाएगी। भाई पैग मारने से सच में ही खांसी चली जाएगी? और क्या ना, 2 पैग मारने के चक्कर में मेरे बाप की 100 बीघा जमीन चलेगी, तो ये तेरी खांसी क्या चीज है, ये भी चली जाएगी।